अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं फेमस दवाखाने से हकीम अब्दुल रऊफ। दोस्तों, आज मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूँ देसी उपचार के बारे में नए नुस्खा नई जानकारी के साथ। दोस्तों, जिन लोगों को सालों साल गुजर गए उनकी खुश्क खांसी नहीं गई और परेशान है, रातों रात नींद नहीं आती, रात को लेटते हैं तो उनको सांस आना बंद हो जाता है, सांस फूलने लगता है, उनके लिए मैं बहुत ही कारगर कामयाब नुस्खा लेकर आया हूं जो कि बहुत ही सहल है, बहुत ही आसान है। दोस्तों, नुस्खा यह है, हमें लेना है सबसे पहले मुलेठी 100 ग्राम, उसके बाद हमें लेना है फिलफिल दराज 20 ग्राम, उसके बाद हमें लेना है गोंद कतैरा 25 ग्राम, उसके बाद हमें लेना है कुश्ता गोदंती 40 ग्राम, फिर हमें लेना है समग अरबी 25 ग्राम, उसके बाद हमें लेना है खोलंजान 20 ग्राम, फिलफिल सिया 10 ग्राम, इक्सीर सुरफा 5 ग्राम। यह है हल्दी पाउडर। पाउडर नहीं लेना, हल्दी साबुत वाली लेनी है, समझ लीजिए। अब इन सब दवाओं को एक जगह मिलाकर अच्छी तरह से कूट पीट छानकर बारीक सुफूफ तैयार कर ले। उसके बाद जो है 600 शहद खालिस लेकर इसके अंदर मिला देना है। दिन में 3 से 4 बार 5-5 ग्राम हमें ये चाटनी है। इंशाअल्लाह कितनी भी पुरानी खांसी हो, खुश्क खांसी हो, सांस ना आता हो, सांस फूलता हो, कुछ कितनी भी परेशानी पड़ती हो और जिनको रातों रात नींद नहीं आती है, उनके लिए भी बहुत ही कारगर नुस्खा है ये। दोस्तों, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमें कमेंट करके बताएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों और मजीद जानकारी के लिए हमसे संपर्क करें। हमारा पता है फेमस दवाखाना, कस्बा जोया, जिला अमरोहा, यूपी, इंडिया। फोन नंबर है 97 566 46 269। दूसरा नंबर है 97 566 98 767। दोस्तों, हमारे यहाँ हर बीमारी का इलाज देसी जड़ी बूटी से किया जाता है, जैसे कि धात, सपनदोष, लिकोरिया, बांझपन, शुगर, बवासीर, खूनी बादी, पीलिया, गुर्दे मसाने की पथरी, हर बीमारी का इलाज देसी जड़ी बूटी से किया जाता है। अगर कोई बनी बनाई दवाई मंगा सकते हैं तो हमसे मंगा सकते हैं, अलग अलग भी मंगा सकते हैं। हर तरह की बीमारी का इलाज किया जाता है। मिलते हैं अगली वीडियो में नए नुस्खे नई जानकारी के साथ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।